फ्रेंड्स, वेलकम बैक माय चैनल माय फैमिलीज कॉर्नर। कैसे हैं आप सब? ये लॉकडाउन पीरियड चल रहा है तो कुछ अच्छा सा हेल्दी सा खाने को मन कर रहा है विदाउट फ्राई किए, तो बनाते हैं। चलिए आज लिट्टी चोखा। ये बिहार झारखंड की फेमस डिश है, मगर अब हर जगह ये पसंद की जाती है। तो चलिए, अगर आपको पसंद है तो मेरे साथ बनाइए लिट्टी और चोखा। चलिए शुरू करते हैं। अब देखिए, ये लिट्टी है हमारी। इनको क्या करना होता है कि ये जो घी है इसमें डुबो करके हमें जब खानी होती हैं। ये आप चाहें तो, अगर हेल्थ कॉन्शियस है तो आप घी में ना डुबोएं और ऐसे ही इन्हें रख लें। इस तरह से हम सारी लिट्टियाँ डुबो डुबो करके इसमें रख लेंगे और हमारी लिट्टी चोखा बनकर बिल्कुल रेडी हो जाएगा। लिट्टी चोखा बनाने के लिए सबसे पहले हम लिट्टी की तैयारी कर लेते हैं, जिसके लिए देखिए मैंने यहाँ पे 1 कटोरी करीब गेहूं का आटा लिया है और ये 1 बड़ा चम्मच घी है मेरे पास। ये 1 पिंच अजवाइन है और 2 पिंच हमारा बेकिंग सोडा है और आधा चम्मच हम इसमें सॉल्ट ऐड करेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, मैं सिंपल वे में बना रही हूँ। लिट्टी कई तरह से बनाई जाती है, स्टफ्ड लिट्टी बनाई जाती है, कई तरह से बनाई जाती है। तो यहाँ सिंपल वे में बना रही हूँ, इंस्टेंट तरीके से। अब इसको हम इसमें डाल करके सारी चीज़ें और हम इन्हें डो बना लेंगे। ये देखिए सॉफ्ट तरीके से हमने बनाया, जैसे हम पराठों का आटा लगाते हैं उसी तरह से हमने ये डो बनाया। इसको नीट कर लेंगे और इसको ढक करके 10 से 15 मिनट के लिए रख देंगे। आफ्टर 15 मिनट्स फ्रेंड्स, मैंने इस तरह से ये लोई तोड़ ली है और इनको रोल करके इस तरह से बनाना है। बिल्कुल चिकना कर देना है रोल करके, जिससे कि ये हमारी लिट्टी क्रैक ना हो। इस तरह से आपको सारे गोले बना लेने हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, हमने ये सारी लिट्टी तैयार कर ली है रोल करके। ये स्टफिंग भी इनमें भर सकते हैं, मगर अगर आप कमेंट्स करके मुझे लिखेंगे तो मैं नेक्स्ट टाइम आपको स्टफ्ड लिट्टी बनाना शेयर करूँगी। इसके बाद यहाँ पे मैंने एक बड़ी कढ़ाई ली है। आप मोटे तले का ही कढ़ाई लें, जिससे कि ये बनने में आसान हो। ये मोस्टली तो राख में या फिर धीमी आंच पर, जो उपलों की आंच होती है उसमें पकाई जाती है, मगर यहाँ पे वो अवेलेबल नहीं है हमारे पास, तो हम गैस पे पका रहे हैं। हम ये कढ़ाई में पकाएंगे। तो इसमें हमने ये मोटे तले की कढ़ाई ली है, गैस पर रख दी है और इसको हम ग्रीस कर लेंगे इस तरह से घी से। ज़्यादा नहीं डालना है, सिर्फ ग्रीस करना है। इसके बाद गैस को स्लो करके हम ये अपनी लिट्टी इसमें रख देंगे इस तरह से। ये देखिए हमने रख दिया। अब इनको ढक करके हमें पकाना है और बीच बीच में हमें हर 3 मिनट और 4 मिनट के बाद इन्हें पलट करके देख लेना है कि जले नहीं नीचे से, और गैस को हमें बिल्कुल ही स्लो करना है। ये देखिए हम इनको पलट पलट करके पकाएंगे, जिससे कि नीचे से जले भी नहीं। और देखिए एक तरफ से हो रही हैं ब्राउन, तो हम इन्हें पलट लेंगे जिससे कि हमारी लिट्टी ये जले भी नहीं और अच्छे से हमारी पक जाए। ये बहुत ही टेस्टी होती हैं। इसी तरह से हम ढक करके पकाएंगे। इसके बाद हम यहाँ पे जब तक हमारी लिट्टी पकती हैं चोखा बना लेते हैं। चोखा के लिए हम देखिए अपनी इंग्रेडिएंट्स देख लेंगे। सबसे पहले तो चोखा भी कई तरह का बनाया जाता है, तो हम सिंपल वे में बना रहे हैं 2 या 3 चीज़ों का बस। ये हमने बॉयल पोटैटोज लिए हैं और 1 बैंगन और 2 टमाटर को मैंने यहाँ पे बॉईल कर लिया। आप चाहें तो इन्हें भून लें, मगर कीड़े होते हैं बैंगन में, इस वजह से मैंने यहाँ पे बॉईल किया हुआ है। और ये ऑनियन है, 1 बड़ा ऑनियन लिया है, 2 से 3 हरी मिर्ची, धनिया पत्ता और ये जिंजर एंड गार्लिक का पेस्ट मैंने घर पे तैयार किया है। आप इसे अवॉइड भी कर सकते हैं, अगर आप नहीं खाते हैं तो ये ज़रूरी नहीं है, ऑप्शनल है। और ये है हमारे पास 1 से 2 चम्मच सरसों का तेल। मैंने यहाँ पे इस मस्टर्ड ऑयल को पका लिया है ऑलरेडी। आप कच्चा भी, ये मोस्टली कच्चा ही डलता है, मगर यहाँ पे मैंने पका लिया है। तो चलिए इन सबको बनाते हैं चोखा हम अपना। इसके बाद मैंने यहाँ पे मैश कर लिए हैं आलू, और ये जो हमारे हैं इनको पील करके टमाटर को, इनको भी हमें मैश करना है। देखिए फ्रेंड्स, हमारा ये हमने मैश कर लिए हैं पोटैटोज, और ये हमने
टमाटोज और ये जो ब्रिंजल लिया था वो भी मैश कर लिया है, इसको भी इसमें मिक्स कर देंगे। इस तरह से मैश करके आप हाथों से भी कर सकते हैं। अब इसमें ये हम ऑनियन भी डाल देंगे, ग्रीन चिलीज डालेंगे। अब इसमें कुछ सूखे मसाले ऐड करेंगे, उसके बाद जिंजर गार्लिक का पेस्ट। सबसे पहले सॉल्ट टेस्ट के अकॉर्डिंग, यहाँ पे मैंने 1.5 चम्मच लिया है। चिली फ्लेक्स या फिर रेड चिली पाउडर ये आधा चम्मच। आप भी टेस्ट के अकॉर्डिंग ही कर सकते हैं, क्योंकि किसी के यहाँ पर तीखा खाते हैं तो वहाँ पे ज़्यादा कर सकते हैं। और इसमें ये हम ऑयल डाल देंगे, 1 चम्मच के करीब ही डालना है, ज़्यादा नहीं डालना है। और इसको हम अच्छे से इस तरह से मैश कर लेंगे, मिक्स कर लेंगे। अब इसे ये देखिए, हाथ साफ करके आप हाथों से अच्छे से मिक्स कर लीजिए इसे। बहुत इजी रेसिपी है चोखा की, मगर टेस्टी उतना ही लगता है। इसके बाद हम ये अपना जिंजर गार्लिक पेस्ट भी डाल देंगे, ये ऑप्शनल है, आप नहीं खाते हैं तो ना डालिए। और ये अपना धनिया भी डाल देंगे, इसमें सूखा धनिया भी डाल सकते हैं और चाट मसाला भी डाल सकते हैं, मगर मैं यहाँ पे सिंपल वे में बना रही हूँ, जैसे बनता है उसी तरह से। और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे, इस तरह से मिक्स कर लीजिए। और लीजिए, ये हमारा इंस्टेंट चोखा बनकर रेडी है। इसको निकाल लेते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, हमारी लिट्टी भी लगभग बनकर तैयार हो गई है, इनकी प्लेटिंग कर लेते हैं। ये देखिए, लिट्टी चोखा हमारा बनकर तैयार है। अगर आपको रेसिपी पसंद आई तो अपने घर पर बनाएं और मुझे कमेंट्स करके बताएं। मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और बेल आइकन को भी दबाइए।